Welcome students. So today we are going to start the next chapter, that is chemical kinetics. You have read about the chemical reactions. I would like to start this chapter from the very definition of what is a chemical reaction and what is chemical kinetics. So first of all, we should know what is a chemical reaction. Although we are familiar with this term, but just to recap, I am rewriting this. So chemical reaction क्या होती है? सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे. Chemical reaction में अगर आप एक reaction नहीं consider करें, hydrogen gas plus Cl2 gas to give two HCl gas. This is a well-known reaction. You have encountered this reaction a number of times. Now, before I define the chemical reactions, let us have a look on this reaction which I have written. There is hydrogen, there is chlorine, which we will call reactants. We will be defining what are reactants, and then HCl. Just have a look. What has changed during this? हमारी हाइड्रोजन थी, it has altogether different properties than HCl. Chlorine is also having altogether different properties than HCl. So during this process, what has happened? These two substances, which were having definite properties, they have undergone a change to give you a new substance with altogether different properties than these two. So in simple words, we can define a chemical reaction defined as a process in which substance or substances with definite properties give a substance or substances with different processes and different properties. So chemical reaction को हम क्या कह सकते हैं, जिसके अंदर आपके substance को एक substance या एक से ज्यादा substance, they undergo some change and give rise to another substance or substances with altogether different properties, as we have discussed just a few minutes back. So this is chemical reaction. Chemical reaction mein, I am rewriting the reaction again. These are reactants. Inko kehte hain reactants. These are called products. Product or products. Now, if we have to define what are reactants, reactants क्या होते हैं किसी reaction के? उसको कोई पूछ ले कि reactant को कैसे define करेंगे? तो reactants क्या हैं? These are the substances which undergo a change on some sort of interaction between them to give rise the substances with totally different properties. उनको reactant कहेंगे जो आपस में interact करें in a process to give rise to a new compound with altogether different properties, वो कहेंगे reactant. और जो नया compound बनता है, that will be called a product. हमने इस chapter में chemical kinetics में reactions के बारे में ही पढ़ना है. ये तो थोड़ा सा हमने
रीकैप किया है कि केमिकल रिएक्शन क्या होती है, रिएक्टेंट्स क्या है, व्हाट आर प्रोडक्ट्स। सो इन केमिकल काइनेटिक्स, जब हम किसी केमिकल रिएक्शन को स्टडी कर रहे हैं तो हम उस रिएक्शन के बारे में क्या क्या जानना चाहेंगे, हम क्या जानना चाहेंगे? सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे वेदर द गिवन रिएक्शन इज फीजिबल और नॉट अंडर ए गिवन सेट ऑफ कंडीशन। अंडर ए गिवन सेट ऑफ कंडीशंस, हमने दो रिएक्टेंट मिलाए, मान लीजिए ए प्लस बी, हमने दो रिएक्टेंट मिक्स कर दिए। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विश टू नो व्हेन वी मिक्स दीज टू रिएक्टेंट्स वेदर दे विल रिएक्ट टू गिव सम प्रोडक्ट और नॉट, दैट इज वेदर द रिएक्शन इज फिजिबल और नॉट। वी हैव ऑलरेडी रेड अबाउट दिस इन द 11th क्लास थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में, हमने कहा था कि कोई भी रिएक्शन फिजिबल होती है अगर उसका डेल्टा जी जीरो, डेल्टा जी जो है दैट इज लेस देन जीरो, मतलब डेल्टा जी जिसका नेगेटिव है, ऐसी रिएक्शन जो है वो फिजिबल होती है, स्पॉन्टेनियस होती है, दैट कैन अकर इफ वी मिक्स द रिएक्टेंट ऑफ दैट रिएक्शन। सो वी हैव ऑलरेडी रेड अबाउट दिस। द सेकेंड थिंग what we wish to know is extent to which a chemical reaction occur before attaining equilibrium। इक्विलिब्रियम को अटेन करने से पहले आपकी रिएक्शन कितनी कंप्लीट होगी, हाउ मच रिएक्टेंट विल बी कन्वर्टेड इनटू द प्रोडक्ट, दैट इज व्हाट वी वांट टू नो, वी विश टू नो। द थर्ड थिंग इज स्पीड एट विच इक्विलिब्रियम इज अटेन्ड, हमारी इक्विलिब्रियम रिएक्शन के रिएक्टेंट्स को मिक्स करने के कितनी देर के बाद वी विल अटेन द इक्विलिब्रियम। ये यहां मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि हमारे पास कोई भी रिएक्शन ऐसी नहीं है जिसमें 100% रिएक्टेंट्स का प्रोडक्ट में कन्वर्जन होता हो। तो इक्विलिब्रियम तक पहुंचने से पहले आपका कितना रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बदल गया, किस स्पीड से रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बदल गया। इसके अलावा व्हाट वी विश टू नो इज, हम और क्या जानना चाहते हैं, हम जानना चाहेंगे रेट ऑफ रिएक्शन के, रिएक्शन का रेट क्या है, बेसिकली इट इज स्पीड ऑफ कन्वर्जन ऑफ रिएक्टेंट इनटू प्रोडक्ट्स, दैट विल बी रेट ऑफ रिएक्शन, एंड मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन and mechanism of reaction, that is what we wish to know। तो ये सब चीजें हम जानना चाहेंगे। तो chemical kinetics क्या है हमारी, now we will be defining the what is chemical kinetics। chemical kinetics a branch of physical chemistry, branch of physical chemistry which deals with study of rates of reactions, study of rate of reactions, mechanism of reaction, रेट ऑफ रिएक्शन के को स्टडी करें,
मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शंस को जो स्टडी करे, उन सारी स्टडीज को हम जिस ब्रांच ऑफ फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ते हैं उसको हम कहते हैं केमिकल काइनेटिक्स। वी विल बी डिस्कसिंग व्हाट इज रेट ऑफ रिएक्शन एट अ लेटर स्टेज। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी क्लासिफाइंग द वेरियस रिएक्शंस ऑन द बेसिस ऑफ देयर रेट्स। ऑन द बेसिस ऑफ रेट reactions can be classified into following three categories. तीन categories में हम इनको classify कर सकते हैं। कौन कौन सी तीन रिएक्शन है हमारे पास? फर्स्ट रिएक्शन विल बी इंस्टेंटेनियस रिएक्शन और वेरी फास्ट रिएक्शन। सेकेंड रिएक्शन आर वेरी slow reactions. Third type of reactions are moderately fast reactions. तो हमारे तीन तरह की reactions हो सकती हैं। reactions which are very fast, instantaneous reaction. Instantaneous reactions क्या होती हैं? जो first type of reactions हैं that is instantaneous reaction. These are those reactions which are very fast and in which reactants are converted to products. Reactions are converted to products as soon as reactants are mixed. जैसे ही हम reactants को mix करें, मिक्स करते ही आपके रिएक्टेंट्स जो हैं वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएं विद इन फ्रैक्शंस ऑफ सेकेंड। उन रिएक्शंस को हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस रिएक्शन। यहां पे एक चीज ध्यान में रखना, यहां हम वर्ड यूज कर रहे हैं इंस्टेंटेनियस रिएक्शन, एक हमने अभी वर्ड यूज किया था स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। सो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन और इंस्टेंटेनियस रिएक्शन में फर्क है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन स्लो भी हो सकती है और फास्ट भी हो सकती है। इंस्टेंटेनियस रिएक्शन जो है दे विल बी स्पॉन्टेनियस एज वेल एज फास्ट, बहुत फास्ट होंगी। इनके रिएक्शन के होने का टाइम 10^-14 से लेकर 10^-16 सेकेंड्स हैं। विद इन दिस मच ऑफ टाइम योर रिएक्टेंट्स विल बी कन्वर्टेड इंटू प्रोडक्ट। इतनी देर में ही आपके रिएक्टेंट किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? प्रोडक्ट में। अगर हम कुछ एग्जांपल्स की बात करें इंस्टेंटेनियस रिएक्शंस की, सो फर्स्ट इज योर एसिड बेस रिएक्शन। जो हमारी एसिड बेस रिएक्शंस होती हैं वो इंस्टेंटेनियस होती हैं। जैसे NaOH एक्वस को अगर आप HCl एक्वस के साथ रिएक्ट कराएं, यू विल गेट NaCl एक्वस प्लस वाटर लिक्विड। This reaction is instantaneous reaction. As soon as we mix the acid and base, the reaction will be over. एक है आपकी presentation, precipitation reactions. हमारे पास कुछ reactions होती हैं जिनमें हम precipitation reactions करते हैं, जिसमें से आपने
जो है कुछ रिएक्शंस पड़ी भी हुई है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस. फॉर एग्जांपल वन ऑफ द मोस्ट कॉमन एग्जांपल यूज्ड इज, अगर हम सिल्वर नाइट्रेट एक्वस सॉल्यूशन ले एंड वी ऐड टू इट सोडियम क्लोराइड एक्वस सॉल्यूशन, वी विल बी इमीडिएटली गेटिंग द प्रेसिपिटेट ऑफ सिल्वर क्लोराइड प्लस NaNO3 एक्वस. सो दीज रिएक्शन आर इंस्टेंटेनियस रिएक्शन. जैसे ही हम रिएक्टेंट्स को मिक्स करेंगे वैसे ही आपकी रिएक्शन जो है वो खत्म हो जाएगी. एक चीज ध्यान रखना, ये जो रिएक्शंस हैं विच आर वेरी फास्ट और इंस्टेंटेनियस रिएक्शन, ये केमिकल काइनेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से दे आर नॉट द मच यूजफुल रिएक्शंस. रीजन बीइंग वी विल नॉट गेट इवन टाइम टू स्टडी देयर रेट्स. हम इनके रेट्स को स्टडी कर पाए इतना टाइम ही नहीं मिलेगा हमें इस रिएक्शन को स्टडी करने. तो केमिकल काइनेटिक्स की स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट दैट डजंट मीन कि इन रिएक्शंस को हम स्टडी नहीं कर सकते. देर आर स्पेशल टेक्निक्स टू स्टडी दीज रिएक्शंस, बट फॉर द टाइम बीइंग दीज रिएक्शंस आर ऑफ नो यूज टू अस. सेकेंड टाइप ऑफ रिएक्शन आर वेरी स्लो रिएक्शन. वट आर वेरी स्लो रिएक्शन? Are those reactions which take days or even weeks or even years to give some measurable change. ऐसी reactions जिनको reactants को अगर हम mix कर दें तो वो कुछ दिनों में, हफ्तों में या सालों में जाके कुछ ऐसा आपको product दे जिसको आप measure कर सके, जिसको आप observe कर सके. ऐसी reactions को हम बोलते हैं बहुत ज्यादा slow reactions होती हैं ये. ये रिएक्शंस भी केमिकल काइनेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रिएक्शंस नहीं है, बिकॉज वी आर नॉट हैविंग ऑल द टाइम ऑफ वर्ल्ड टू स्टडी दीज रिएक्शंस. ठीक है, सारी दुनिया का टाइम नहीं हमारे पास कि हम इसको बैठ के समाधि लगा के स्टडी करें. फ्यू एग्जांपल्स आर, जैसे मोस्ट कॉमन एग्जांपल इज रस्टिंग ऑफ आयरन. सालों लग जाते हैं लोहे को जंग लगने में. अगर आप ऑर्डिनरी टेम्परेचर प्रेशर कंडीशन पे ऑक्सीजन को रिएक्ट करवाना चाहें हाइड्रोजन के साथ, सो इट विल टेक अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम. सो दीज आर द रिएक्शंस विच आर वेरी स्लो, ए फ्यू एग्जांपल्स ऑफ दोस. द थर्ड टाइप ऑफ रिएक्शन and the reaction which we are going to study in this chapter, that is moderately fast reactions. These are those reactions which are neither very fast nor very slow. Meaning thereby is the rate of these reactions will be lying in between the very fast and very slow reactions. And their rates can be studied. इनके rates को हम study कर सकें. ठीक है, which are neither very fast nor very slow. यही वो reactions हैं जिनको हम इस chapter में study करेंगे. एग्जाम्पल्स क्या है आपके? डीकम्पोजिशन ऑफ H2O2, इट विल गिव यू 2H2O प्लस O2. हाइड्रोलिसिस ऑफ एन एस्टर, जैसे इथाइल एसिटेट है, यू हाइड्रोलाइज इट विद वाटर
In presence of an acid, the reaction is reversible. You will be getting CH3, COOH, plus C2H5OH. These are the two examples of moderately fast reaction. And these are in fact the reactions which we will be studying in this chapter. So, now one would like to know why different reactions have different rates. कुछ रिएक्शन बहुत ज्यादा फास्ट क्यों है, कुछ रिएक्शन बहुत ज्यादा स्लो क्यों है, वट इज द कॉज, दैट इज रीजन फॉर डिफरेंट रेट्स. ऑफ रिएक्शंस इस रीजन को समझने के लिए मैं एक बार फिर से वही रिएक्शन लिख रहा हूं जो थोड़ी देर पहले लिखी थी, बट इन ए स्लाइटली डिफरेंट मैनर. यह हमारी हाइड्रोजन गैस है, यह हमारी क्लोरीन गैस है. ये दोनों रिएक्ट कर रहे हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड गैस में. अगर हम इस रिएक्शन को ध्यान से देखें कि जब ये रिएक्टेंट रिएक्ट किए और प्रोडक्ट बना तो बेसिकली हुआ क्या ड्यूरिंग दिस प्रोसेस. हुआ ये कि जो ये हाइड्रोजन के दो एटम्स के बीच में बॉन्ड था, ये बॉन्ड टूटा. क्लोरीन के बीच में, क्लोरीन क्लोरीन एटम के बीच में जो बॉन्ड था वो टूटा और एक नया बॉन्ड बना जिसको हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड की फॉर्मेशन हुई. तो किसी भी केमिकल रिएक्शन के दौरान होता क्या है, रिएक्टेंट्स के बीच में ऑलरेडी प्रेजेंट बॉन्ड्स दे आर बीइंग ब्रोकन एंड न्यू बॉन्ड्स बिटवीन द प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स आर फॉर्म्ड. नाउ वी नो फ्रॉम द केमिकल बॉन्डिंग इन द प्रीवियस क्लास दैट डिफरेंट बॉन्ड्स हैव डिफरेंट बॉन्ड एनर्जीज. हर बॉन्ड की अलग अलग बॉन्ड एनर्जी होती है. So we require different energies to break the bond of between the reactant molecules. In reactant molecules के बीच में bond को तोड़ने के लिए अलग अलग energy चाहिए. So stronger the bond, more difficult it is to break. And naturally your reaction will be slowed down because larger amount of energy will need more time to be supplied. ज़्यादा energies देने के लिए उस molecule को हमें समय भी ज़्यादा चाहिएगा, तो हमारी reaction क्या हो जाएगी, slow. If the bonds are weak, then there will be less time required to supply that amount of energy. So reaction will be a bit faster. और अगर हम reaction consider करें silver nitrate और NaCl के बीच में जो reaction हमने की थी, ये दोनों compound, this was an instantaneous reaction. इसमें कोई time ही नहीं लगा. वो time क्यों नहीं लगा? ये दोनों कंपाउंड्स जब पानी में डिजोल्व करते हैं हम, तो इनके बीच में ऑलरेडी आयंस की फॉर्मेशन हो जाती है. तो जब इन दोनों सॉल्यूशन को मिक्स करते हैं हमें कोई बॉन्ड नहीं तोड़ना पड़ता टू कैरी आउट द रिएक्शन बिटवीन दीज टू. बॉन्ड्स आर ऑलरेडी ब्रोकन. तो जैसे ही एप्रोप्रिएट आयंस दे कम टू क्लोज टूगेदर दे कंबाइन टू फॉर्म द प्रोडक्ट. तो हमें बॉन्ड तोड़ना ही नहीं पड़ा. दैट इज व्हाई दीज रिएक्शंस आर इंस्टेंटेनियस इन नेचर. सो वी कैन से द रीजन फॉर डिफरेंट रेट्स ऑफ रिएक्शन इज डिफरेंट बॉन्ड एनर्जीज ऑफ द रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स. सो दिस इज द रीजन फॉर डिफरेंट रेट्स ऑफ रिएक्शन. नाउ लेट अस कम टू द मेन थिंग, व्हाट इज मेंट बाय रेट ऑफ ए रिएक्शन. What is meant by rate of a reaction? Rate क्या लीजिए, it is in fact the speed. जैसे physics में आपको अगर speed निकालनी है और अगर मैं direction भी fix कर दूं तो velocity निकालनी है, तो हमें दो चीज चाहिए. One is distance
एंड अदर वन इज टाइम। कितने टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, मेजरमेंट विल बी डिस्टेंस ट्रेवल, द डिफरेंस बिटवीन द टू डिस्टेंसेस, दैट इज फ्रॉम द स्टार्टिंग टू एंड, एंड द टाइम डिफरेंस, कितने टाइम में कितनी दूर गई। बिल्कुल उसी तरीके से किसी रिएक्शन का रेट निकालने के लिए हमें दो चीज चाहिए। जब हमारी रिएक्शन होगी तो उस रिएक्शन में क्या होगा, जैसे यही रिएक्शन थी, जब ये रिएक्शन होगी तो हमारा हाइड्रोजन और क्लोरीन ये क्या होंगे, दे विल बी कंज्यूम्ड ड्यूरिंग द रिएक्शन, ये रिएक्शन के दौरान कंज्यूम होंगे, और जो हमारा HCl है इट विल बी फॉर्म्ड। तो चेंज क्या होगा, चेंज विल बी द कंसंट्रेशन ऑफ दीज रिएक्टेंट्स एंड द प्रोडक्ट्स। तो हमारा जो डिस्टेंस था इन केस ऑफ स्पीड वो अब हमारा बन जाएगा कंसंट्रेशन, डिस्टेंस की जगह हमारे पास कंसंट्रेशन आ जाएगी, और टाइम सेकेंड पैरामीटर विल रिमेन सेम, दैट मीन द टाइम। तो किसी भी रिएक्शन के रेट को हम डिफाइन कैसे करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ एनी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, एनी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट इन यूनिट टाइम। किसी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कितनी बदली इन ए गिवन टाइम इंटरवल, टाइम इंटरवल से डिवाइड करेंगे तो पर यूनिट टाइम ही आ जाएगा वो, ठीक है। तो आप इन ए यूनिट टाइम और इन ए गिवन टाइम जो भी आप लिखना चाहें, ठीक है, वो लिख सकते हैं। तो हमारा रेट क्या हो जाएगा, रेट को अगर हम लिखें तो रेट ऑफ रिएक्शन इट इज इक्वल टू चेंज इन कंसंट्रेशन ऑफ एनी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट डिवाइडेड बाई टाइम टेकन। इस कंसंट्रेशन चेंज के लिए टोटल कितना टाइम लगा हमारा, दैट विल बी द रेट। अब अगर हम बात करें व्हाट आर द यूनिट्स ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन, यूनिट्स ऑफ रेट ऑफ रिएक्शन, तो आपको पता है कंसंट्रेशन के यूनिट्स क्या होते हैं, जनरली मोलैरिटी में लेते हैं मोल्स पर लीटर, एंड टाइम यू कैन टेक इन सेकेंड्स, देन इट विल बी मोल पर लीटर पर सेकेंड, और इफ यू टेक टाइम इन मिनट्स मोल पर लीटर पर मिनट। टाइम के यूनिट आप चेंज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर नीड, सो यूनिट विल चेंज अकॉर्डिंगली। इफ यू आर टेकिंग इट इज कंसंट्रेशन चेंज पर यूनिट टाइम, दैट इज पर सेकेंड, देन इट विल बी पर सेकेंड, अदरवाइज इट विल बी पर मिनट और पर आवर, व्हाटएवर यू विश टू टेक यूनिट ऑफ टाइम। ये हमारा रेट, ये तो हमने डिफाइन कर दिया सिंपल क्वालिटेटिव में। अब आ जाइए हम इसको, जो हमारे रेट होते हैं उसको कैसे लिखते हैं, मैथमेटिकली कैसे लिखते हैं। फॉर दैट पर्पस लेट अस कंसीडर ए केमिकल रिएक्शन ए प्लस बी टू गिव सी प्लस डी। सो हाउ विल यू राइट द रेट ऑफ दिस रिएक्शन, रेट will be equal to minus delta A by delta T. It will be equal to minus delta B by delta T. It will be equal to plus delta C by delta T plus delta D by delta T.
आप किसी भी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की फॉर्म में लिख सकते हैं। मैंने चारों की फॉर्म में लिख दिया कि रेट ऑफ रिएक्शन को कैसे लिखेंगे। जहां पे आपकी डेल्टा ए, डेल्टा बी, डेल्टा सी एंड डेल्टा डी, दीज आर चेंज इन कंसंट्रेशंस, चेंज इन कंसंट्रेशंस ऑफ ए बी सी एंड डी, एंड डेल्टा टी इज चेंज इन टाइम, दिस डेल्टा टी इज टाइम इंटरवल। ये जो हमने रेट लिखा, इसमें हम क्या करते हैं, हमने रिएक्टेंट ए की कंसंट्रेशन नोट कर ली से एट द बिगनिंग 0 सेकेंड पे, एंड वी देन नोटेड द कंसंट्रेशन ऑफ ए आफ्टर 10 सेकेंड। तो हमारा रेट क्या हो जाएगा, चेंज इन कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय 10 माइनस 0, डेल्टा टी विल बी 10 माइनस 0, दैट इज 10। जरूरी नहीं है आप 0 से शुरू करें, 5 सेकेंड पे कंसंट्रेशन नोट कर ली, 10 सेकेंड पे नोट कर ली, देन डेल्टा टी विल बी 5। लेकिन ये ध्यान रखना है कि किसी भी रिएक्शन में जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में चेंज होते हैं तो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स लगातार चेंज होती जा रही है, और आगे इसी चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि किसी भी रिएक्शन का रेट, वैसे तो थोड़ा सा इसके बारे में आपने पढ़ा हुआ है लॉ ऑफ मास सेक्शन के अंदर 11th में, कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है दैट डिपेंड अपॉन द कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स। तो कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट अगर डिक्रीज कर रही है तो आपके रिएक्शन का रेट भी डिक्रीज कर रहा है। तो इस टाइम इंटरवल के दौरान योर रिएक्शन विल हैव इनफाइनाइट रेट्स, एंड व्हाट दिस रिप्रेजेंटेड, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इट इज रिप्रेजेंटिंग द एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन। ये एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसको आप एक इस तरीके से समझ सकते हैं, सपोज यू आर ड्राइविंग ए कार फ्रॉम सिरसा टू दिल्ली, द डिस्टेंस इज 265 किलोमीटर विच यू हैव टू कवर, यू कवर दिस डिस्टेंस से इन 5 आवर्स, so your speed will be 260/5, that is 53 km/h। क्या आपने सिरसा से लेकर दिल्ली तक 265 किलोमीटर जो कार चलाई वो लगातार यूनिफॉर्म 53 km/h पे चलाई, इट इज नॉट पॉसिबल। डिपेंडिंग अपॉन द कंसेंट दैट इज कंडीशन ऑफ द रोड एंड द ट्रैफिक, क्या आपके ट्रैफिक की कंडीशन क्या है और रोड की कंडीशन क्या है, कभी आपकी स्पीड ज्यादा थी 53 किलोमीटर से, कभी आपकी स्पीड 53 किलोमीटर से कम थी। सो व्हाट डज दिस 53 किलोमीटर इज रिप्रेजेंटिंग, इट इज रिप्रेजेंटिंग द एवरेज स्पीड ऑफ योर कार। सी इन अ वेरी सिमिलर वे दिस रेट आल्सो रिप्रेजेंट एवरेज रेट, योर रिएक्शन विल हैव इनफाइनाइट रेट्स ड्यूरिंग दिस पीरियड टाइम इंटरवल, यू आर टेकिंग एवरेज ऑफ ऑल दोज रेट्स। यहां पे एक चीज और ध्यान रखना है, आपकी किसी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन डिक्रीज या रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन डिक्रीज होगी, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी। आपकी किसी स्पीसीज की रिएक्शन के अंदर कंसंट्रेशन डिक्रीज हो या इंक्रीज हो, दैट कैन बी पॉसिबल, बट रेट ऑफ रिएक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव, रेट ऑफ रिएक्शन हमेशा पॉजिटिव होता है। इसलिए रिएक्टेंट के लिए हमने माइनस साइन इसलिए लगाया है क्योंकि ये जो डेल्टा ए की वैल्यू आएगी इट विल बी नेगेटिव, सो नेगेटिव नेगेटिव विल बिकम पॉजिटिव, सो रेट ऑफ रिएक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव, देन इट विल बी इक्वल टू दिस रेट। अदरवाइज जो है ये माइनस साइन और प्लस साइन सिर्फ हमने इसीलिए लगाए हैं कि क्योंकि रेट हमेशा हमेशा पॉजिटिव होता है, तो डेल्टा ए इज नेगेटिव फॉर रिएक्टेंट ए, डेल्टा बी इज नेगेटिव फॉर रिएक्टेंट बी, सो ओवरऑल रेट विल बी पॉजिटिव। अब ये तो हुई एवरेज रेट की बात, हम किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे किसी रिएक्शन का रेट जानना चाह रहे हैं। मान लीजिए आपने रिएक्शन स्टार्ट की, रिएक्शन स्टार्ट करने के बाद 5th मिनट पे आप जानना चाहते हैं कि 5वें मिनट पे रिएक्शन स्टार्ट होने के बाद एग्जैक्टली एट द 5th मिनट रिएक्शन का रेट क्या था, तो आप उस एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे रेट निकालेंगे। तो वो कैसे निकालेंगे हम, उस केस के अंदर जो हमारा रेट होगा दैट विल बी इक्वल टू माइनस
that is minus delta A by delta T, and your limit delta T tends to 0. आप इस टाइम इंटरवल को छोटे से छोटा करते चले जाएंगे. आप 500 मिनट का अगर रेट निकालना चाहें तो आप एक तो कंसंट्रेशन नोट करेंगे 5 मिनट पे, एक आप कंसंट्रेशन नोट करेंगे 5 प्लस डेल्टा टी पे या 5 माइनस डेल्टा टी पे. दोनों में से किसी में से कोई भी मेजर कंसंट्रेशन मेजर कर लीजिए आप. ठीक है, जनरली हम 5 प्लस डेल्टा टी लेंगे पॉजिटिव साइड पे. तो आपके जो है डेल्टा टी को अगर हम 0 करें, लिमिट टेंड्स डेल्टा टी टेंड्स टू 0. लिमिट नॉन मेडिकल वाले बच्चे जानते हैं कि व्हाट इज मेंट बाय लिमिट. लिमिट का मतलब है दिस डेल्टा टी इज नॉट 0 बट इट इज अप्रोचिंग 0. ठीक है, इसको ये समझ लीजिए कि आपके पीछे एक डॉग रन कर रहा है, आप उससे बचने के लिए भाग रहे हैं, एंड यू आर हैविंग ए वेरी स्मॉल गेप एंड डॉग इज नॉट इन ए पोजीशन टू कैच यू एनीवे. आपको कभी नहीं पकड़ पाएगा, वो आपको अप्रोच करेगा बट इट इज नॉट इन ए पोजीशन टू कैच यू. सो दैट इज मेंट बाय लिमिट, कि इट इज अप्रोचिंग 0 बट इट इज नॉट 0. और उस केस के अंदर ये हमारा रेट हो जाएगा माइनस डी ए बाई डी टी. इसको हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस रेट. दिस विल बी कॉल्ड इंस्टेंटेनियस रेट. ये रेट एक पर्टिकुलर टाइम पे रेट होगा. आई थिंक वी आर लैकिंग टाइम टू डिस्कस मोर, सो थैंक यू वेरी मच. टुमारो वी विल बी गोइंग अहेड ऑफ दिस, हाउ टू मेजर दीज रेट्स एंड अदर टॉपिक्स. थैंक यू वेरी मच. Hello everyone, if you found the content helpful, so kindly share this video with your friends. Also, don't forget to like, share and subscribe. Thank you. Happy learning.